फ्रेंड्स, जय जगन्नाथ। वेलकम टू माय चैनल बिना टेक में। एक गाड़ी है, टाटा सफारी गाड़ी है, न्यू मॉडल का टाटा सफारी है। उसमें एक नॉइज आ रहा है ब्रेक में, आगे का ब्रेक में। तो उन्होंने शोरूम से डाला हुआ है ब्रेक पैड वगैरह। 10,000 किलोमीटर चला है। अभी देखते हैं, कुछ साउंड आ रहा है आगे ब्रेक मारने से, ब्रेक नॉइज आ रहा है। चलो देखते हैं आगे क्या नॉइज आ रहा है क्या नहीं। ठीक है, वीडियो एंड तक देखते रहिए। सफारी न्यू मॉडल गाड़ी है। इसका अभी ब्रेक खोलेंगे, टायर वगैरह खोल के उसका ब्रेक चेक करेंगे। क्या नॉइज आ रहा है क्या देखना है आगे का ब्रेक का। देखते दोस्त, खोल दिया अभी चक्का। उसका ब्रेक पैड तो नहीं है ये, एक्चुअली क्या पानी वानी गया रहेगा, उसमें से साउंड आ रहा था। अभी खोल के उसको क्लीन करेंगे। ठीक है दोस्तों। ये देखिए फ्रेंड्स, ब्रेक पैड का हालत। ब्रेक पैड तो सही है, पर क्या हो गया उसमें ज़्यादा पानी भी नहीं, जब शायद गाड़ी में पानी में वगैरह गया था, इसके लिए ब्रेक पैड का हालत ऐसा हो गया। उसको अच्छे से क्लीन करेंगे। क्लीन करने के बाद उसको वापस फिटिंग करेंगे। अच्छा से पेपर मार के क्लीन करेंगे और अपना स्प्रे ब्रेक क्लीनर साफ करके लगाएंगे। ठीक है दोस्तों। गाड़ी ओके, अभी गाड़ी वॉशिंग वगैरह करके दे देंगे कस्टमर को। एक्चुअली प्रॉब्लम क्या था, क्या गाड़ी खड़ा रहता है ना बारिश में, तो ब्रेक पैड तो नया डाला हुआ है, क्योंकि डाला था, और बारिश में ज़्यादा करके गाड़ी खड़ा रहता है तो पानी वगैरह जाके ब्रेक पैड में डस्ट वगैरह जमा हो जाते हैं। उसका वजह से साउंड आता है, ब्रेक मारने से चू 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 साउंड आता है। तो कस्टमर ने बोला था ब्रेक पैड चेंज करने के लिए, तो हम लोग ने चेंज नहीं किया, क्योंकि ब्रेक पैड अच्छा है ना। इसके लिए उसे अच्छा से साफ क्लीन करके, पेपर वगैरह मार के क्लीन करके, ब्रेक क्लीनर मार के क्लीन करके गाड़ी डिलीवर दे दिया। ठीक है दोस्तों, ठीक से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।